बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर नवीद हेल्थ केयर में आप लोगों को खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा प्रोग्राम दांत पीसना की बीमारी पर है। सोते में या जागते हुए दांत पीसने की वजूहात और इलाज आज के प्रोग्राम में डिस्कस किया जाएगा। 50% अफराद जिंदगी के किसी ना किसी हिस्से में दांतों को पीसने की आदत में मुब्तला पाए जाते हैं। दांतों को पीसने के यकीनन सेहत पर मनफी असरात मुरतब होते हैं। इससे जबड़ों में दर्द रहने लगता है, सर दर्द, गर्दन और कंधों का दर्द मुसलसल होने लगता है। एक स्टडी के मुताबिक 13 साल से लेकर 15 साल की उम्र के जिन अफराद को स्कूल में तंग किया जाता है, अमूमन ऐसे लोग रात को सोते में दांत पीसते हैं। दांत पीसने की चंद एक अहम वजूहात हैं, जिनमें सरे फहरिस्त पेट में कीड़ों का होना, ज़हनी उलझन, दबी हुई ख्वाहिशात, रोजमर्रा जिंदगी की परेशानियां। इन तमाम मसाइल का या इन परेशानियों का इजहार गैर इरादी तौर पर दांतों को पीसने से होता है। आम तौर पर हमारे यहाँ दांत पीसने को ज्यादा अहमियत नहीं दी जाती। जरूरत इस अमर की है कि दांत पीसने की वजूहात पर तवज्जो दी जाए और वजह तलाश की जाए कि बच्चे को कहीं स्कूल में तंग तो नहीं किया जा रहा, या किसी और जगह पर उसको कोई परेशानी है, या उसकी कोई ख्वाहिश है जो दब गई है, या उसके पेट में कीड़े हैं। दांत पीसना चबाने के मुकाबले में 40 गुना ज्यादा ताकत रखता है। अगर आप या आपके बच्चे दांत पीसते हैं तो इससे बचाव के लिए जरूरी है कि अपना लाइफस्टाइल तब्दील करें। सिगरेट नोशी और अल्कोहल का इस्तेमाल बंद कर दें। अगर आप बहुत ज्यादा दबाव का शिकार हैं तो उसको रिलीज करने की कोशिश करें। होम्योपैथी में दांत पीसने की आदत से जान छुड़ाने के लिए बहुत सी अद्वियात मौजूद हैं। मैं यहाँ पर चंद एक अद्वियात का जिक्र करूंगा। अगर आपके अंदर या आपके बच्चों के अंदर ये अलामात पाई जाएं तो आप ये दवाई इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह शिफा यकीनी होगी। बच्चों में दांत पीसने की चोटी की दवाई है साइना। इसको आपने 30 ताकत में लेना है, 30 ताकत में लेना है। इसका नाम मैंने स्क्रीन पर लिख दिया है। इसके 2 से 3 कतरे 1 चम्मच पानी में डालकर दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल करें और खाना खाने के आधे घंटे बाद आपने इस्तेमाल करना है। अगर आपका बच्चा रात को सोते में दांत पीसता है, बेचैन रहता है, या उसके पेट में कीड़े हैं, तो ये साइना दवाई इसका शाफी इलाज है। इंशाल्लाह 15 से 20 दिन के इस्तेमाल से दांत पीसने की आदत से जान छूट जाएगी। अगर यही अलामात बड़ों में भी पाई जाएं तो वो भी ये दवाई इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर तबीयत में गुस्सा और चिड़चिड़ापन हो, झगड़ालू हो, हसास तबीयत हो, तो ऐसी सूरत में दवाई होगी कैमोमिला। इसको आपने 30 ताकत में लेना है और इसके भी 2 से 3 कतरे 3 मरतबा दिन में 1 चम्मच पानी में डालकर इस्तेमाल करें। इसके अलावा भी जैसे मैंने जिक्र किया, होम्योपैथी में बेशुमार अद्वियात पाई जाती हैं जिनको डॉक्टर के मशवरा से अलामात के मुताबिक ही इस्तेमाल किया जाता है। ये था मेरा आज का मालूमाती प्रोग्राम से मुतल्लक अपनी कीमती राय का इजहार जरूर करें। इसी के साथ ही मुझे इजाजत दीजिए। अपना, अपने अहले खाना का, अपने दोस्तों का बहुत ज्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज, वस्सलाम।